कफ, पित्त और वात, इन तीनों को मिलाकर जनरली भाषा में इनको त्रिदोष माना जाता है। अगर आयुर्वेद को अच्छी तरह से अध्ययन किया जाए तो ये त्रिदोष नहीं है। ये तीनों हमारे शरीर की संरचना को चलाने में सहायक है और जरूरी भी है, मगर हम अपने जीवन शैली, कार्यशैली, खान पीन और कई प्रकार के व्यवहारों की वजह से इनकी प्रवृत्ति को बदल देते हैं और हमारे में रोग उत्पन्न होते हैं, जिनका नाम हम जनरल भाषा में वात, पित्त और कफ कहते हैं। अब ये होते क्या है? अब हम पहले कफ के बारे में, कफ जो त्रिदोष का एक अंग है, 3 पार्ट में से एक है, ये हमारे शरीर की मदद करता है। ये शरीर को स्निग्ध मतलब मुलायम बनाता है, कोमल बनाता है, बंधन करता है, शक्ति देता है। पित्त और वायु के उत्पन्न से जो क्रोध उत्पन्न होता है उसको क्षमा का गुण दे। कफ इतना अच्छा है, मगर हमने अपनी जीवन शैली में अधिक दिन में अधिक सोना, आलस करना, व्यायाम नहीं करना से हमने कफ के गुण को विकृत कर दिया है और इससे हमारी त्वचा में सफेदपन आ जाता है, जोड़ों में दर्द होती है, कमजोरी होती है और अस्थमा होने लगता है। मल मूत्र में जब हम करते हैं तो सफेदी आती है, मंदाग्नि मतलब एसिडिटी होती है, खुजली व मुंह में नमक का स्वाद आने लग जाता है। जब इस प्रकार हमारे अपने कर्मों की वजह से ऐसा नजर आए तो आप समझ लें ये कफ की विकृति है और उसका इलाज किसी अच्छे डॉक्टर, वैद्य, हकीम या होम्योपैथी आदि से की देख रेख में अवश्य कराएं। अब हम बताते हैं कि पित्त क्या हो। वात की भांति पित्त भी शरीर के निर्माण में बहुत बड़ा सहयोग दे। पित्त शरीर में उष्णता पैदा करती है। उष्णता क्या होती है? हमारी आहार की पाचन क्रिया को बनाए रख। इतनी अच्छी पित्त की संरचना कुदरत ने बनाई है, किंतु आयुर्वेद ये कहता है अगर हम ज्यादा क्रोध कर लें, शोक करें, भय लगता हो, अधिक मेहनत करें, उपवास करें या अधिक मैथुन आदि करने की वजह से पित्त की जो रचना है वो प्रोग्रेस की जगह विकृति हो जाती। इस विकृति में होता क्या है? शरीर में जलन होती है, सूजन, खुजली, निर्बलता, आजीर्ण, कब्ज, पेट दर्द और अनेक प्रकार के ऐसे विकार होते। जब इस प्रकार का इलाज हो तो हमको अच्छे कुशल डॉक्टर या वैद्य, हकीम, होम्योपैथी या कोई और पैथी में अपना उपचार शीघ्र अतिशीघ्र कर लेना। वात, इसी प्रकार वात का भी शरीर के लिए बहुत है। वात वायु कहते हैं। ये हमारे नसों के अंदर शुद्ध और खराब खून का या किसी भी प्रकार का हमारी संरचना चलती रहती है। हमारे हार्ट को ऑक्सीजन पहुंचती है, ब्लड पहुंचता है, साफ होता है, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। किंतु इसके 5 विहित बताए गए हैं जो शरीर को संतुलित रखते हैं, मगर अधिक परिश्रम करने से, अत्यधिक मैथुन और बाई चांस कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई ट्रेजेडी की न्यूज़ सुनने मिल जाए, रात्रि का जागरण करते रहें तो हमारी ये प्रकृति विकृत हो जाती है और हमें कई प्रकार के आचरणों से, हमारे खाद्य पदार्थों के सेवन करने से अधिक या चिंता, शोक, उद्वेग, क्रोध आदि से ये वायु प्रवृत्ति का विकृति हो जाती है और हम परेशान होकर बीमार होने लगते हैं। इन सब के समाधान के लिए इनको त्रिदोष देने के बजाय आप किसी अच्छे डॉक्टर से लें। वैसे आंवला जो है वो कहते हैं ये त्रिदोष नाशक है। अगर आप आंवले का प्रयोग रेगुलर करें, ये सूखा आंवला भी उतना ही गुणकारी है जितना ताज़ा और हरा। इसमें आप आंवले का अचार, आंवले का मुरब्बा, आंवले से बना हुआ च्यवनप्राश और आंवला अपने सलाद में खा सकते हैं। इसकी सब्जी बना के खाएं। आंवले का प्रयोग जितना ज़्यादा करेंगे उतनी जल्दी ये तीनों त्रिदोष जो है इसमें हमें लाभ मिलेगा। आंवला एक बहुत ही अमृत फल है, इसको अमृत फल भी कहा जाता है। ये त्रिदोष, कफ, पित्त और वात का इलाज जल्दी से जल्दी किसी अच्छे माहिर डॉक्टर व आयुर्वेदाचार्य से अंडर में कराएं और खुश और सुखी रहें। धन्यवाद।